20 दिसंबर 2019 आज का मौसम। दोस्तों स्वागत है आपका नमस्ते इंडिया न्यूज़ में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं 20 दिसंबर 2019 के मौसमी अपडेट की। तो कैसा मौसम रहने वाला है आज, कहाँ होगी बारिश, ओलावृष्टि, चलिए जान लेते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। सबसे पहले जान लेते हैं आज के मौसमी सिस्टम को। एक पश्चिमी विक्षोभ अब उत्तरी पाकिस्तान और उससे सटे क्षेत्रों पर दिखाई दे रहा है। एक चक्रवातियों का क्षेत्र उत्तर पूर्वी राज्यों के दक्षिण भागों पर बना हुआ है और एक ट्रफ रेखा उत्तर पूर्वी अरब सागर के राजस्थान के दक्षिण तक फैली हुई है। चलते हैं पिछले 24 घंटों के मौसम की ओर। पिछले 24 घंटों के दौरान पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और इससे सटे मध्य भारत में कोल्ड डे कंडीशन जारी रही, जबकि पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में न्यूनतम तापमान में गिरावट देखी गई और लुधियाना, श्रीगंगानगर, हिसार, मुरादाबाद, दिल्ली, अंबाला, पटियाला और उत्तर पूर्वी अरब के कुछ स्थानों पर घने कोहरे के कारण दृश्यता में बहुत ही कमी आई है। हिमालय के उत्तरी इलाकों में ताज़ा बर्फबारी की गतिविधियां जारी है और तमिलनाडु, दक्षिण आंध्र प्रदेश सहित उत्तर पूर्वी भारत के कुछ स्थानों पर छिटपुट जगहों पर हल्की वर्षा देखी गई। चलते हैं आने वाले 24 घंटों के मौसम की ओर। आने वाले 24 घंटों के दौरान पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कोल्ड डे कंडीशन जारी रहने का अनुमान है। वहीं न्यूनतम तापमान में और गिरावट हो सकती है और कुछ स्थानों पर शीतलहर का प्रकोप जारी रह सकता है। उत्तर प्रदेश, बिहार और उत्तर मध्य प्रदेश के आसपास के हिस्सों में कोल्ड कंडीशन बन सकती है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में हल्की से मध्यम बारिश और हिमपात होने की संभावना है। साथ ही भारी बारिश से इनकार नहीं किया जा सकता, यानी कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इन तीन राज्यों में आज भारी बारिश का अलर्ट है। वहीं अरुणाचल प्रदेश, पूर्वी असम और नागालैंड में हल्की बारिश होने की संभावना है और साथ ही तमिलनाडु और आसपास के राज्यों में हल्की बारिश हो सकती है। इस प्रकार से है आज का मौसम 20 दिसंबर 2019। वीडियो को अधिक से अधिक अपने व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर करें ताकि सब लोग जान सके आज के लेटेस्ट अपडेट को, वो रह सके सावधान एवं सतर्क।